रोहित भाई कर दिए न्यू हॉलैंड 4x4 और टोचन किंग का टोचन। राम राम भाई सारे भाइयों ने। तो गाइस सबसे पहले रोहित भाई करने लगते हैं मानो के साथ मस्ती, फिर बुलडोजर और टोचन किंग को लेके चल देते हैं टोचन वाली लोकेशन पे, जहां पहुंचते ही स्टार्ट कर देते हैं टोचन। फर्स्ट राउंड में न्यू हॉलैंड रहता है 4x2 में, लेकिन टोचन किंग की पावर तो आप सभी जानते ही है, फर्स्ट राउंड में ही न्यू हॉलैंड को हरा देता है। और सेकंड राउंड में न्यू हॉलैंड रहता है 4x4 में, लेकिन फिर भी टोचन किंग बहुत आसानी से जीत जाता है। और टोचन करने के बाद दोनों ट्रैक्टरों का लगा देते हैं रेस, जिसमें टोचन किंग तो बुलडोजर को बहुत पीछे छोड़ देता है। और रेस लगाने के बाद रोहित भाई चल देते हैं